कभी भी हमें हिचकी आती है तो लोग क्या बोलते हैं, कोई आपको याद कर रहा होगा या पानी पी लो तो आपकी हिचकी बंद हो जाएगी। बट अगर हम हिचकी के पीछे का फैक्ट की बात करें तो हिचकी क्यों आती है? बेसिकली हमारा जो डायाफ्राम है, जो लंग्स और आपके एब्डोमेन के बीच में प्रेजेंट होता है, ये क्या करता है, आपका सस्टेन कॉन्ट्रैक्शन करता है, स्पैज्म करता है, जिसकी वजह से जो हमारा वोकल कॉर्ड है ये आपका एक हिकअप का जो साउंड है वो प्रोड्यूस करता है। इसमें बेसिकली क्या होगा, जो ऑक्सीजन सप्लाई है वो हमारी बॉडी में प्रॉपरली नहीं हो पाती है, जिसकी वजह से हमें क्या आएगी, हिचकी आएगी।